चलिए कोई बात नहीं, इन्होंने भेजा, क्या योजना से भेजा, क्या बात करके भेजा, काय के लिए भेजा, बताइए माइक से। क्योंकि उनके पत्नी का गले की आवाज चली गई थी 15 दिन से, तो उन्होंने यहाँ पे लेके आए थे, तो यहाँ से ठीक होके गए हो। पत्नी, उनकी पत्नी की आवाज, उनकी पत्नी की। भैया आपकी पत्नी की आवाज आ गई है? उसी की आवाज आ गई है? कहाँ है पत्नी? गाँव में बोलते, गाँव में। अब बोलती है? बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बहुत बढ़िया। ये सब परमात्मा की लीला है, ये मुझे फंसा देते हैं और मैं फंसता रहता हूं। हमें पता है कि जब फंसा रहे यही बचाएंगे, क्योंकि हम ऐसे व्यक्ति से दोस्ती नहीं की हमने कि फंस जाए और वो नाक पंडों का छोड़ के भाग जाए। हमने श्री हाथीवाल से दोस्ती की है, हमने श्री हाथीवाल से, हनुमान जी से दोस्ती की है कि जब भी संकट होगा वो तो साथ रहेंगे, हमें इंसानों की जरूरत नहीं है। जिसने आपको आवाज दी है वही मेरा साथ देगा। हर वाक्य पे पंडू के सगा का टीप लीजिए। अब गाना नहीं आता है बस, नहीं तो मैं तबला भी बजा देता, पेटी बजा देता, गा भी दिखा देता। मुझे लिखने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। माता सरस्वती इतना गले पे विराजमान है, उनकी कृपा है गणेश बाबा का कि आप प्रश्न बोलोगे उत्तर तैयार है। बोलिए क्या पूछना चाहते हैं? मेरी पत्नी 4 महीने से बीमार है, उसको ब्रेन हेमरेज बताया डॉक्टर ने। डॉक्टर बोलते इसका कोई इलाज नहीं, बोलते घर लेके जाओ, बोलते 2 महीने हॉस्पिटल में रखा, अभी 2 महीने से घर में है। अच्छा, पत्नी का नाम क्या है? सुषमा। बेटा देखिए, भगवान ने उनको आवाज दी, मैं भी भगवान से प्रार्थना करता हूं तुम्हारी पत्नी को निरोग करे और आपकी पत्नी की जितनी आयु हो वो पूर्ण इस दुनिया का आनंद में सुख लेकर के, कोई आगे कोई पीछे, सबके लिए काल मुक्त चक्र चल रहा है। कोई आज ग्रास कोई और है, परसों कोई और ग्रास है, लेकिन किसी को जो पीड़ा लिखी होती है ना, हम आपके लिए कुछ कहेंगे तो लगेगा गुरुजी बहुत गलत बोल रहे हैं, लेकिन कोई ना कोई किसी ना किसी कारण का कोई ना कोई जो दंड है, कोई ना कोई कष्ट है, कोई ना कोई हमारा पूर्व प्रारब्ध बिगड़ा हुआ है, वो उसका हमको खेल का तमाशा देखने को मिल रहा है। इसलिए बड़े भाग्य मानुष तन पावा सुर नर उन संतन गावा, कि जो बड़े भाग्यशाली होते हैं जो मनुष्य का जन्म लेते हैं। आपकी घर में अपनी पत्नी को क्या हो गया, क्या बोला हमने? ब्रेन हेमरेज। हमने लिखा, सुनिए। भगवान से प्रार्थना करते हैं कि आपकी पत्नी के लिए अच्छे वाक्य प्राप्त हो। स्त्री सुषमा, पति राहुल, जाति साहू अनितेली, 14/7/2021 को जन्मी पुत्री बच्ची के जन्म के पश्चात 6:22 पे आपके घर में बच्ची का जन्म हुआ। सुबह, ठीक है, उसके बाद स्त्री को ब्रेन हेमरेज हुआ। बुखार आ जाने पर, कष्ट होने पर, दर्द न झेलने के कारण से ब्रेन हेमरेज के कारण याददाश्त वीक। पिता का नाम आपके सुभाष जी है, मां का नाम मनीता जी है, ठीक है। आपकी पत्नी डॉक्टर के इलाज के अधीन होकर घर पे ही स्थापित है, हॉस्पिटल में नहीं है। अभी घर पे क्या कह रहे? मैं प्रयास करता हूं कि शून्य शरीर में परमात्मा की शरीर का संचालन होते हुए अंग कार्य करें। मंत्री श्री वाचा सत्य नाम आदेश गुरु का धीरे धीरे लाभ होगा और शेष जितनी परमात्मा ने चाबी भरी है उतना ही संसार का खिलौना चलेगा। कुछ समय तक को आपको उसका सुख प्राप्त होगा। आशीर्वाद है। हमारे प्रश्न के पीछे मरम भी है, ये मेरे हाथ में नहीं है। हमें नहीं जुकाम हो जाता तो हम भी कहते हैं हे हनुमान जी बचाओ, हे हाथीमान भाई बचाओ। आपने देखा होगा। और दरबार में आए तो जुकाम भी भागता भागता भागा। बंद कमरे में भलाई वो हावी हो गया हो तो किसी ने नहीं देखा। हमने कहा ये अच्छा किया आपने बंद कमरे में हावी हो रहे हो। देखते हैं कौन जीतता है। मैं कल भी दरबार में बैठा,
परसों भी दरबार में बैठा और आज फिर दरबार में बैठा हूं, लेकिन मैं अपने कर्म से पीछे नहीं हटता हूं। उसके बाद मैं छुट्टी ले लूंगा ना, हमें छुट्टी मानो कि भैया छुट्टी दे दोगे, तो आप दोगे कि नहीं दोगे बताइए? क्योंकि हम भी इंसान है, भगवान नहीं है। इस पंचतत्व के शरीर के साथ खिलवाड़ करेंगे तो एक दिन सबको भी जर्जर होना पड़ता है। मेंटेनेंस, प्रॉपर्टी सुरक्षित रखें। अपन मेंटेन करके चलते कि नहीं चलते कोई भी कार्य, तो मेंटेनेंस बना के रखिए। शरीर कभी बूढ़ा नहीं होता है, टाइम पर उसको खुराक मिलती रहे, टाइम पर उसको चेतनता प्राप्त होती रहे, खुशी प्राप्त होती रहे, तो कभी भी आदमी कोई बूढ़ा नहीं होता है। वो पूर्ण आयु हो जाने पर विदा हो जाता है। बोलिए पंडोकर सरकार की। और सोचन शक्ति के कारण वो व्यक्ति साइकोलॉजिकल डिफेक्ट होता है। हम प्रार्थना करते हैं कि जो दवा चल रही है वो फलीभूत हो, और 1 मास के अंदर पूज्यपाद श्री सदगुरुदेव भगवान का दर्शन करने के पश्चात आपकी उस जान में जान मिलेगी। आशीर्वाद है। बंदोबस्त सरकार की जय। चलिए, आने की जान तो है, जान में जान मिलेगी, यानी कि उसमें पावर मिलेगा। हीमोग्लोबिन, प्रोटीन, चेतन शक्ति के लिए वो आहार अंदर जाएगा। चेतन होकर खड़ा होने के लिए परमात्मा से विनती करते हैं। बोलो, माइक उठाओ, क्या पूछना चाहते हो? कोई शक्ति है शरीर में खेलती है और नौकरी की प्रॉब्लम। अच्छा, माइक नीचे रखो, ये चमड़ा उतारो, पर्स रखे, पर्स निकालो बाहर, रख दो, आंखें बंद करिए। आह्वान एकदम तेजी से फुरमंती श्री वाचा सत्यनाम आदेश शुरू कर। जय श्री राम। एकदम तेजी से, एकदम फुल पावर में, जो भी जोश पावर है, यदि हाउस पावर शरीर में जो भी क्रिया होती है तत्काल होने के प्रारंभ हो। कुछ हो रहा है? क्या हो रहा है? माइक से बोलिए। झंझनाहट हो रही है, उठाइए माइक। शरीर में झंझनाहट हो रही है। अभी आपकी क्रिया इतनी होती है, आपको कुछ नहीं खिलता है। महाराज जी एक बार महाशिवरात्रि के दिन बहुत ज्यादा खेले थे। कैसे? जयकारा भी लगा था। थोड़ा एक्ट करके दिखाइए। नहीं करके दिखा, हाँ? नहीं करके दिखा हमारे वीडियो देखते रहते हो जी, इसलिए नहीं हो रहा है। मैं यहां से पंचर नहीं हूं, माइंड से मजबूत हूं, समझ गए ना? आपको होश रहता है। सुनिए, पास में रख के आइए, घसटना मत। बोलिए पंडोकर सरकार की। दतिया पीताम्बरा पीठ महाभारत अस्तुत्थामा के तंत्र शक्ति की साधना से पीठ सुता आपके शरीर में समा गई है। दतिया में आपने साधना की। बोलो माइक साउंड उठाओ। जी जी जी। आपने यहाँ किसी को बताया तो नहीं? नहीं। अस्तुत्थामा की तपस्या स्थली दतिया पीताम्बरा पीठ से, तंत्र शक्ति पीठ से आपको एक शक्ति आपके शरीर में समा गई, सिर में समा गई। जयकारा पीताम्बरा पीठ का शक्ति ने बोला था। जी। यह प्रेत रणधीर वर्मा, प्रेत रणधीर वर्मा आपके प्रेत योनि में है। वही प्रेत शक्ति के माध्यम से आपके अंदर एक प्रेत, जैसे कि हनुमान जी महाराज को राम जी के बीच में तुलसीदास जी के लिए एक प्रेत ने साया दिया, ऐसी आपके पितर प्रेत पीताम्बरा माई के प्रेत से टकराकर भगवान शिव की तंत्र शक्ति आपके शरीर में समा गई। इसका नेटक चेटक का ड्रामा ना करें। शक्ति प्राप्त होगी रणधीर जी अहरवार जी आपको। वह राम प्रसाद पिता का नाम नहीं है? जी नहीं। मां का नाम धनकुंवर जी।
पिता का नाम क्या है? रामाधार। पढ़िए। सर ये तो आपने पूछा था मुझसे। पूछा था जी। चलिए, ये माता का नाम पूछा था, ये ना एड्रेस पूछा था। पीताम्बरा का जी नहीं पूछा था। यहीं से तो मैंने आपको उठाया था। हम यही जानना चाहते हैं, जिससे मैंने कुछ पूछा हो, किसी ने बताया हो, तो सार्वजनिक टूके। मैंने पहले ही कहा कि हमारी आपकी बात हुई, और बात होने के बाद मैंने कहा तो इस शक्ति को मां पीताम्बरा पीठ की द्वारा ये शक्ति जागृत है, तो हनुमान पंच अखाड़े से ये शक्ति प्राप्त होगी। आशीर्वाद है। चलिए, और दूसरा पॉइंट आइए, ये शिव काल तांडव तंत्र यक्षिणी प्राप्त होकर दरबार गद्दी चलेगी। आशीर्वाद है। लीजिए, बोले श्री हनुमान जी पंडोकर सरकार की जय। जय श्री राम, जय जय श्री राम। बोलो श्री हाथीमान महाराज की। चलिए जाइए। जय पंडोकर सरकार की जय। जय पीताम्बरा माई की जय। चलिए, अपना ये उठाओ, बैग पर्स उठाइए।